नमस्कार दोस्तों, ज्ञानमती टीचिंग चैनल पर आप सभी का फिर स्वागत है। और आज मैं यहाँ पर रामधारी सिंह दिनकर द्वारा लिखित रश्मि रथी के एक पार्ट की कविता आपको सुनाना चाहते हैं, जिसमें हम आपको एक इतिहास की ओर ले चल रहे हैं। यहाँ पर मैं आपको इस कविता के माध्यम से कर्ण और कृष्ण के संवाद के बारे में बताना चाहती हूँ। बात वहां से शुरू होती है जब कृष्ण जो है वो शांति का संदेश लेकर के कौरवों के पास आते हैं, लेकिन दुर्योधन उसे मानने से इनकार कर देता है, नहीं मानता है। और आप ये जानते हैं कि जो दुर्योधन का अच्छा मित्र था वो कर्ण था। कर्ण और दुर्योधन में बहुत अधिक अंतर था, लेकिन दोनों की जो मित्रता थी वो बहुत अधिक निभी। तो यहाँ पर उस कविता के माध्यम से मैं आपको जो कृष्ण और कर्ण के बीच संवाद है वो सुनाना चाहती हूँ। तो आप सुनिएगा। भगवान सभा को छोड़ चले, करके रण गर्जन घोर चले, सामने कर्ण सकुचाया था, आमिला चकित भरमाया था, हर बड़े प्रेम से कर धर कर ले चढ़े उसे अपने रथ पर। रथ चला परस्पर बात चली, समदम की टेढ़ी खात चली, शीतल हो हर ने कहा हाय, अब शेष नहीं कोई उपाय हो, विवश हमें धनु धरना है, क्षत्रिय समूह को मरना है। मैं कितना कुछ कहा नहीं, विष व्यंग कहाँ तक सहा नहीं, पर दुर्योधन मत वाला है, कुछ नहीं समझने वाला है, चाहिए उसे बस रण केवल, सारी धरती का मरण केवल। हे वीर तुम ही बोलो अकाम, क्या वस्तु बड़ी थी 5 ग्राम, वह भी कौरों को भारी है, मत गई मूड की मारी है, दुर्योधन को बांधू कैसे, इस रण को अवरोधूं कैसे। सोचो क्या दृश्य विकट होगा, रण में जब काल प्रकट होगा, बाहर शोणित का तप्त धार, भीतर विधवाओं की पुकार, निरसन विषण विल्लाएंगे, बच्चे अनाथ चिल्लाएंगे। चिंता है मैं क्या और करूं, शांति को छिपा किस ओट धरूं, सब राह बंद मेरे जाने, हाँ एक बात यदि तू माने, तो शांति नहीं जल सकती है, सम्राज्ञ अभी टल सकती है। पा तुझे धन्य है दुर्योधन, तू एकमात्र उसका जीवन, तेरे बल की है आश उसे, तुझसे जय की विश्वास उसे, तू संग न उसका छोड़ेगा, वह क्यों रण से मुख मोड़ेगा। क्या अघटनीय घटना कराल, तू प्रति कुंती का प्रथम लाल, बनसूत अनादर सहता है, कौरों के दल में रहता है, सब चाप चढ़ाए 8 प्रहर, पौड़ों से लड़ने को तत्पर, माँ का स्नेह न पाया कभी, सामने सत्य आया न कभी, किस्मत के फेरे में पड़कर, प्रेम बसा दुश्मन के घर, निज बंधु मानता है पर को, कहता है शत्रु सहोदर को, पर कौन दोष इसमें तेरा, अब कहाँ मान इतना मेरा, चल होकर संग अभी मेरे, है जहाँ 5 भ्राता तेरे, बिछुड़े भाई मिल जाएंगे, हम मिलकर मोद मनाएंगे। कुंती का तू है तनय ज्येष्ठ, बल बुद्धि शील में परम श्रेष्ठ, मस्तक पर मुकुट धरेंगे हम, तेरा अभिषेक करेंगे हम, आरती समोद उतारेंगे, सब मिलकर पांव पखारेंगे, पद त्राण भीम पहनाएंगे, धर्माचित चंवर डुलाएंगे, पहरे पर पार्थ प्रवर होंगे, सहदेव नकुल अनुचर होंगे, भोजन उत्तरा बनाएगी, पांचाली पान खिलाएगी। आह क्या दृश्य सुभग होगा, आनंद चमत्कृत जग होगा, सब लोग तुझे पहचानेंगे, असली स्वरूप में जानेंगे, खोई मणि को जब पाएगी, कुंती फूली न समाएगी, रण रण अनायास रुक जाएगा, कुरराज स्वयं झुक जाएगा, संसार बड़े सुख में होगा, कोई न कहीं दुख में होगा, सब गीत खुशी के गाएंगे, तेरा सौभाग्य मनाएंगे, कुरराज्य समर्पण करता हूँ, साम्राज्य समर्पण करता हूँ, यस मुकुट मान सिंहासन ले, बस एक भीख मुझको दे दे, कौरों को तज रण रोक सके, भूखा हर भावी शोक सके। सुन सुन कर कर्ण अधीर हुआ, क्षण भर में तनिक गंभीर हुआ, फिर कहाँ बड़ी यह माया है जो कुछ आपने बताया है, दिन माड़ी से सुनकर वह कथा, मैं भोग चुका हूँ ग्लानि व्यथा, जब ध्यान जन्म का धरता हूँ, उनमें यह सोचा करता हूँ, कैसी होगी वो माँ कराल, निज तन से जो शिशु को निकाल, धाराओं में धर आती है अथवा जमीन में दफनाती है। सेवती मास 9 तक जिसको, सेवती मास 9 तक जिसको, पालती उदर में रख जिसको, जीवन का अंश खिलाती है, अंतर का रुधिर पिलाती है, आती फिर उसे
फेंक कहीं नागिन होगी वो नारी नहीं। हे कृष्ण, हे कृष्ण, अब चुप ही रहिए, इस पर न अधिक कुछ और कहिए। सुनना न चाहते तनिक श्रवण, जिस माँ ने तेरा किया जनन, वह नहीं नार कुल पाली है। सर्पणी परम विकराली है, पत्थर समान उसका ही था। सुत से समाज बढ़कर प्रिय था। गोदी में आग लगा करके मेरा कुलवंश छिपा करके दुश्मन का उसने काम किया। माताओं को बदनाम किया, माँ का पै भी न पिया मैंने, उल्टे अभिशाप लिया मैंने। वह तो यशस्विनी बनी रही, सबकी भौं मुझ पर तनी रही। कन्या वा रही अपरिणीता, जो कुछ बीता मुझ पर बीता। मैं जाति गोत्र से दीनहीन, राजाओं के सम्मुख मलिन। जब रोज अनादर पाता था, कहा शूद्र पुकारा जाता था। पत्थर की छाती फटी नहीं, कुंती तब भी तक कटी नहीं। मैं शूद्र वंश में पलता था, अपमान अनल का जलता था। सब देख रहे थे दृश्य प्रथा, माँ की ममता पर हुई वृथा। छिपकर भी तो सुध ले न सकी, छाया अंचल का दे न सकी। पांच तने फूली, पांच तने का मतलब पुत्र होता है, तो पांच तने फूली, दिन रात बड़े सुख में भूली। कुंती गौरव में चूर रही, मुझ पतित पुत्र से दूर रही। क्या हुआ कि अब अकुलाती है, किस कारण मुझे बुलाती है। क्या 5 पुत्र हो जाने पर, सुत के धन धाम गंवाने पर, या महानाश के छाने पर, अथवा मन के घबराने पर नारियां सदैव हो जाती हैं, बिछड़ों को गले लगाती हैं। कुंती जिस भय से भरी रही, तज मुझे दूर हट खड़ी रही। वह पाप अभी भी मुझ में है, वह साप अभी भी मुझ में है। क्या हुआ कि वह डर जाएगा, कुंती को काट न खाएगा। सहसा क्या हाल विचित्र हुआ, मैं कैसे पुण्य चरित्र हुआ। कुंती का क्या चाहता हृदय मेरा, सुख या पांडव कीचे या अभिनंदन। नूतन क्या है केशो, या परिवर्तन क्या है। मैं हुआ धनुर्धर जब नामी, सब लोग डरे, सब लोग हुए हित के कामी। पर ऐसा भी था एक समय, जब यह समाज निष्ठुर निर्दय, किंचित न स्नेह दर्शाता था, विष व्यंग सदा बरसाता था। उस समय सुअंक लगा करके, अंचल के तले छिपा करके, चुम्बन से कौन मुझे भरकर ताड़ना ताप लेती थी हर। राधा को छोड़ भजू किसको, जननी है वही तजू किसको। हे कृष्ण जरा यह भी सुनिए, सच है कि झूठ मन में गुनिए। धूलों में मैं था पड़ा हुआ, जिसका स्नेह पा बड़ा हुआ। किसने मुझको सम्मान दिया, निरपता दे महिमावान किया। अपना विकास अवरुद्ध देख, सारे समाज को क्रुद्ध देख। भीतर जब टूट चुका था मैं, आ गया अचानक दुर्योधन। निश्चल पवित्र अनुराग लिए, मेरा समस्त सौभाग्य लिए। कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने माँ का कर्म किया। पर कहते जिसे असल जीवन देने आया वह दुर्योधन, वह नहीं भिन्न माता से है, बढ़कर सोदर भ्राता से है। राजा रंक से बना करके, यशमान मुकुट पहना करके, और बाहों में मुझे उठा करके, सामने जगत के ला करके, कर्तव्य क्या क्या न किया उसने। मुझको नौ जन्म दिया उसने, है ऋणी कर्ण का रोम रोम। जानते सत्य यह सूर्य सोम, तन मन धन दुर्योधन का है, यह जीवन दुर्योधन का है। सुरपुर से भी मुख मोड़ूंगा, केसो मैं उसे न छोड़ूंगा। सच है मेरी है आस उसे, मुझ पर है अटूट विश्वास उसे। हाँ सच है मेरे ही बल पर ठाना है उसने महासमर। पर मैं कैसा पापी होऊंगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा। रहसा सदा खेला खाया, सौभाग्य सुवश उससे पाया। अब जब विपत्ति आने को है, घरघोर प्रलय छाने को है, तज उसे भाग जाऊंगा, कायर कृतज्ञ कहलाऊंगा। मैं भी कुंती का एक तनय, जिसको होगा इसका प्रत्येक संसार मुझे धिक्कारेगा। मन में वह यही विचारेगा, फिर गया तुरंत जब राज्य मिला, यह कर्ण बड़ा पापी निकला। मैं ही न सहूंगा विषम डंक, अर्जुन पर भी होगा कलंक। सब लोग कहेंगे डर करके ही, अर्जुन ने अद्भुत नीति गही। चल चाल कर्ण को फोड़ लिया, संबंध अनोखा जोड़ लिया। कोई भी कहीं ना चूकेगा, सारा जग मुझ पर थूकेगा। तब त्यागशील जब योगदान मेरा होगा मिट्टी समान। लोभी लालची कहलाऊंगा, किसको क्या मुख दिखलाऊंगा। जो आज आप कह रहे आर्य कुंती के मुख से कृपाचार सुन, वही हुए लज्जित होते। हम क्यों रण को सज्जित होते। मिलता न कर्ण दुर्योधन को, पांडव न कभी जाते वन को।
लेकिन नौका तट छोड़ चली और कुछ पता नहीं किस ओर चली। यह बीच नदी की धारा है, सूझता नकुल किनारा है। हे लील भले यह धारा मुझे, लौटना नहीं स्वीकार मुझे। धर्माधिराज का ज्येष्ठ बनूं, भारत में सबसे श्रेष्ठ बनूं, कुल की पोशाक पहन करके सिर उठा चलूं, कुछ तन करके कुछ झूठ मूठ में क्या रस है केसो, यह सुवस सुवस क्या है। सिर पर कुलीनता का टीका, भीतर जीवन का रस फीका। अपना न नाम जो ले सकते, परिचय न तेज से दे सकते, ऐसे भी कुछ नर होते हैं, कुल को खाते और खोते हैं। विक्रमी पुरुष लेकिन सिर पर चलता नक्षत्र पुरखों का धर। अपना बल तेज जगाता है, सम्मान जगत से पाता है, सब देख उसे ललचाते हैं। कर विविध यत्न अपनाते हैं, कुल जात नहीं साधन मेरा, पुरुषार्थ एक बस धन मेरा। कुल ने तो मुझको फेंक दिया, मैंने हिम्मत से काम लिया। अब वंश कित भरमाया है, खुद मुझे ढूंढने आया है। लेकिन मैं लौट चलूंगा क्या, अपने प्रण से विचरूंगा क्या। रण में कुरपति की विजय वर्ण, या पार्थ हाथ कर्ण का मरण। हे कृष्ण यही मत मेरी है, तीसरी नहीं गति मेरी है। मैत्री की बड़ी सुखद छाया, शीतल हो जाती है काया। धिक्कार योग्य होगा वह नर, जो पाकर भी ऐसे तरवर हो। अलग खड़ा कटवाता है, खुद आप नहीं कट जाता है। जिस नर की बाह गई मैंने, जिस तरु की छाह गई मैंने, उस पर नावार चलने दूंगा, कैसे कुठार चलने दूंगा। जीते जी उसे बचाऊंगा, या आप स्वयं कट जाऊंगा। मित्रता बड़ी अनमोल रतन, कब उसे तोल सकता है धन। धरती की तो है क्या विसात, आ गया अगर बैकुंठ हाथ, उसको भी न्यौछावर कर दूं। कुरपति के चरणों में धर दूं, सिर से स्कंद पर चलता हूँ, उस दिन के लिए मचलता हूँ। यदि चले वज्र दुर्योधन पर, ले लूं बढ़कर अपने ऊपर, कटवा दूं उसके लिए गला। चाहिए मुझे कुछ और भला। सम्राट बनेंगे धर्मराज, या पाएंगे कुर्राज ताज। लड़ना भर मेरा काम रहा, दुर्योधन का संग्राम रहा। मुझको न कहीं कुछ पाना है, केवल ऋण मात्र चुकाना है। कुर्राज चाहता मैं कब हूँ, साम्राज्य चाहता मैं कब हूँ। क्या नहीं आपने भी जाना, मुझको न अब तक पहचाना। जीवन का मूल्य समझता हूँ, धन को मैं धूल समझता हूँ। धनराश जोगना लक्ष्य नहीं, साम्राज्य भोगना लक्ष्य नहीं। भुजबल से कर संसार विजय, अगणित समृद्धियों का संचेत दे दिया मित्र दुर्योधन को। तृष्णा छू न सकी मन को, वैभव विलास की चाह नहीं, अपनी कोई परवाह नहीं। बस यही चाहता हूँ केवल, दान ही देव सरित निर्मल। करतल से झरती रहे सदा, निर्धन की भरती रहे सदा। तुच्छ है राज्य क्या है केसो, पाता क्या नर कर प्राप्त विभो। चिंता प्रभूत अल्पत्याश, कुछ चाकचिक कुछ पल विलास, पर वह भी यही गवाना है, कुछ साथ नहीं ले जाना है। मुझसा मनुष्य जो होते हैं, कंचन का भार न ढोते हैं। पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रतन लुटाने को। जग में न कभी कुछ लेते हैं, दान ही हृदय कर देते हैं। प्रासादों का कनकाब शिखर होते, कबूतरों के ही घर। महलों में गर्व न होता है, कंचन पर कभी न सोता है। रहता है कहीं पहाड़ों में, सैलों की फटी दीवारों में। होकर सुख समृद्धि के अधीन, मानव होता निज तप से हीन। सत्ता किरीट मणमय आसन करते, मनुष्य को तेज हरण। नर विश्व हित ललचाता है, पर वही मनुष्य को खाता है। चांदनी पुष्प छाया में पल, नर भले बड़े सुमधुर कोमल। पर अमृत क्लेश का पिए बिना, आतप अंधड़ का जिए बिना, वह पुरुष नहीं कहला सकता। विघ्नों को नहीं हिला सकता। उड़ते जो झंझावातों में, पीते जो वार प्रपातों में। सारा आकाश अयन जिनका, विषधर भुजंग भोजन जिसका। वही फानी बंद छुड़ाते हैं, धरती का हृदय जुड़ाते हैं। मैं गरुण कृष्ण मैं पंचराज, सिर पर न चाहिए मुझे ताज। दुर्योधन पर है विपद घोर, सकता न किसी विधि उसे छोड़। रणखेत पाटना है मुझको, अहिपास काटना है मुझको। संग्राम सिंधु लहराता है, सामने प्रलय गहराता है। रह रह कर भुजा फड़कती है, बिजली सी नसें कड़कती हैं। चाहता तुरंत मैं कूद पड़ूं, जीतू की समर में डूब मरूं। अब देर नहीं कीजिए केसो, और शेर नहीं कीजिए केसो। धन की डोरी तन जाने दे, संग्राम तुरंत ठन जाने दे। तांडवी तेज लहराएगा, संसार ज्योत कुछ पाएगा। पर एक विनय है मधुसूदन, मेरी ये जन्म कथा गोपन। मत कभी युधिष्ठिर से कहिए, जैसे हो इसे छिपा रहिए।
वह इसे जान यद पाएंगे, सिंहासन को ठुकराएंगे। साम्राज्य न कभी स्वयं लेंगे, सारी संपत्ति मुझे देंगे, मैं भी न उसे रख पाऊंगा, दुर्योधन को दे जाऊंगा, पांडव वंचित रह जाएंगे, दुख से न कभी छूट वो पाएंगे। अच्छा अच्छा अब चला प्रणाम आर्य, हो सिद्ध समर में शीघ्र कार, रण में ही अब दर्शन होंगे, सर से चरण स्पर्शन होंगे। जय हो दिनेश नभ में विहरे, भूतल में दिव्य प्रकाश भरे। और रथ से राधे उतर आया, रथ से राधे उतर आया, हरि को मन में विस्मय छाया। बोले कि वीर शत बार धन, तुझसा ना मित्र कोई अनन्य, तू कुरुपति का ही नहीं प्राण, नरता का है भूषण महान, नरता का है भूषण महान। तो यदि मेरी कविता आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करिए, कमेंट्स करिए, सब्सक्राइब करिए और इसे अधिक से अधिक लोगों के पास शेयर करिए। धन्यवाद।